हाय फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और आप देख रहे हैं टेक मोहित। फ्रेंड्स, आज हम पे एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं जो कि होगी हमारे कंटेंट क्रिएशन और यूट्यूबर्स के लिए। जो कि हमारा बजट होने वाला है 40K का, यानी 40,000 रुपये का बजट होने वाला है। और ये स्पेसिफिकली बनाई जाने वाली है इंटेल के कंपोनेंट से। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें। उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे आप दबा दें ताकि हमारी हर वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस बिल्ड में जो हमने सीपीयू लिया है वो आता है हमारा इंटेल की तरफ से। तो जो ये सीपीयू का नाम है वो है इंटेल कोर i3 9100F, जो कि आपको इजीली मिल जाता है 6,950 रुपये का। किसी भी आप स्टोर से ले सकते हैं, किसी भी कंप्यूटर स्टोर से आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगा ये। और जो सीपीयू है ये एक प्रॉपर क्वाड कोर सीपीयू है, जिसमें 4 कोर 4 थ्रेड मिल जाते हैं हमें। इसकी जो बूस्ट क्लॉक है वो हमें मिलती है 4.2 गीगाहर्ट्ज। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं अपने अगले कंपोनेंट के बारे में। फ्रेंड्स, जो हमने मदरबोर्ड चूज़ किया है अपने इस बिल्ड के लिए वो आता है हमारा asus की तरफ से। तो इसका जो मॉडल नंबर है वो है asus EX-B365MB। तो इसका रेट है वो है 5,445 रुपीज़। आप किसी भी रिटेल स्टोर से इसे बाय कर सकते हैं, आप बहुत ही आपको इजीली मिल जाता है। और जो हमारा मदरबोर्ड है वो 32 GB रैम सपोर्ट करता है मैक्सिमम टू मैक्सिमम। और ये DDR4 की रैम सपोर्ट करता है एट 266 तो बहुत ही अच्छी है मदरबोर्ड है। और हमारा ये 2 रैम स्लॉट्स के साथ आता है। इसमें एक PCI X16 का स्लॉट भी मिल जाता है और 4 SATA के पोर्ट मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं अपने अगले कंपोनेंट के बारे में। फ्रेंड्स, जो हमने अगला कंपोनेंट चूज़ किया है हमारी इस बिल्ड में वो है हमारा GPU, यानी ग्राफिक कार्ड। तो मोस्ट ऑफ द इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है हमारी बिल्ड में। तो हमने जो इसमें GPU लिया है वो आता है एनवीडिया की तरफ से, एनवीडिया GeForce GTX 6060 6GB वेरिएंट। तो यह काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड है। और अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो हमें मिल जाता है ये 16,800 रुपीज़ का। आप कहीं से भी इसे बाय कर सकते हैं। इसके हर पार्ट को बाय करने का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ से भी आप बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस बिल्ड में जो हमारा अगला कंपोनेंट है वो आता है हमारी रैम। तो रैम के लिए हमने चूज़ किया है एडाटा की XPG गैमेक्स D10 रैम। तो ये एक सिंगल 8 GB की स्टिक है। आप 8 GB की 2 भी ले सकते हैं अगर आप अपना बजट थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं तो। वरना हम सिंगल रैम यूज़ करते हैं जो कि आपको पड़ती है 3,600 रुपीज़ की। काफ़ी अच्छी रैम है। और ये जो सपोर्ट करती है मैक्सिमम जो उसके मेगाहर्ट्ज़ है वो है 2400 मेगाहर्ट्ज़। और ये DDR4 की रैम है, तो आप इसे इजीली बाय कर सकते हैं अमेज़ॉन से। फ्रेंड्स, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट आता है जो कि काफ़ी मेन कंपोनेंट है हमारा, वो है हमारा PSU, जो कि हमारे ग्राफिक कार्ड को पावर देगा, मदरबोर्ड को पावर देगा, CPU को भी पावर देगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं बात करता हूँ अपने PSU के बारे में। तो PSU में मैंने जो ऑप्शन चूज़ किया है वो है कूलर मास्टर का MWE 550 वॉट्स का पावर सप्लाई, जो कि आपको ईजिली मिल जाता है 3,550 रुपीज़ का। या आप इसे ईजिली कहीं से भी बाय कर सकते हैं। अगर आप अमेजोन से बाय करना चाहते हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप इसे इजीली बाय कर सकते हैं। और ये एक 550 वॉट का पावर सप्लाई है जो कि हमारी इस पीसी बिल्ड के लिए मोर देन इनफ है। हमें इससे ज़्यादा पावर चाहिए नहीं। ये सिर्फ जो पीसी बिल्ड है ये कम से कम 450 वॉट मतलब जो पावर कंज्यूम करेगी। तो ये इन सब मतलब बहुत सफिशिएंट है। तो आप इस पीसी को अपने बिल्ड में यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं अपने मोस्ट ऑफ द इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट की, जो हमारा है कैबिनेट, जो हमारे सारे कंपोनेंट्स को अपने अंदर एक समेट के रखेगा। तो है जो हमने इसमें यूज़ किया है कैबिनेट, वो है हमारा कॉर्सैर कार्बाइड 175, जो आपको ईजिली मिल जाता है 3,400 रुपीज़ का। कहीं से भी आप इसे बाय कर सकते हैं अपनी नियरेस्ट कंप्यूटर मार्केट या तो अमेजोन से, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो इस केस को हम अपनी पीसी बिल्ड में यूज़ करने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें स्टोरेज के लिए, तो स्टोरेज के लिए मेरे पास 2 ऑप्शन हैं। या तो हम यूज़ करें एक सीगेट की 1 TB की बैराकूडा HDD, जो कि आती है 7200 RPM पे। उसका जो प्राइस मिल जाता है हमें वो है 2,2900 रुपीज़। और यहीं पे अगर हम चाहते हैं हम यूज़ कर सकते हैं 240 GB की SSD, जो कि हमको मिल जाती है इससे थोड़े से ज़्यादा, यानी कम से कम 36 या 35 में। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप पहले एक HDD लगा लें, यानी हार्ड ड्राइव लगा लें। उसके बाद अगर आपके पास पैसे आ जाते हैं तो आप एक 120 GB की SSD बाय कर लें, जो कि आपको ईजिली मिल जाएगी 15 to 1600 रुपीज़ की। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप सारे पार्ट्स को खरीद सकते हैं। फ्रेंड्स, जो हमने पीसी बिल्ड आज की है वो काफ़ी अच्छी पीसी बिल्ड है। और 40K के मतलब में 40,000 रुपीज़ के बजट में इससे अच्छी पीसी बिल्ड अगर हम चाहें तो सिर्फ AMD के कंपोनेंट्स के साथ ही हो सकती है।
तो अगर हमारी वीडियो पे 10 लाइक आते हैं तो हम इस वीडियो का सेकंड पार्ट बनाएंगे, जिसमें हम AMD के कंपोनेंट को यूज़ करके एक 40K का PC बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस पे लाइक और शेयर और कमेंट करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।